कुछ खाया नहीं जाता। गले और मुंह के छालों ने बहुत तंग कर रखा है। ये मुसलसल खांसी की वजह से बनने वाले छाले हैं, लेकिन फिक्र ना करें, इसका एक कुदरती और मीठा इलाज मौजूद है। खालिस शहद। इसमें मौजूद कुदरती डिफेंसिन 1 प्रोटीन गले की खुश्की को खत्म करके छालों को तेजी से आराम पहुंचाता है। शहद में मौजूद ये हैरत अंगेज प्रोटीन सोजिश को कम करता है और छालों के निशानात को मिटाकर गले को नर्म और मुलायम बनाता है। 1 गिलास नीम गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाएं। ये छाले खत्म करने के साथ साथ आपका हाजमा बेहतर करता है और बेहतरीन नींद लाता है। सही मालूमात बेहतरीन इलाज है। आपनों को सेहतमंद देखने के लिए ये मुफीद वीडियो शेयर करें और हमें फॉलो करें।